गाइस बहुत मुश्किल से यहाँ तक पहुँचे। अब यहाँ से आगे देखते हैं कैसा रोड है। यहाँ से तो फिलहाल थोड़ा ठीक ही लग रहा है मेरे को। आगे का भी पता है बहुत खराब रोड, लेकिन यहाँ नीचे हम लंबे बहुत गए थे, बहुत ही मुश्किल से बचे। और देखो यहाँ पे देखो रोड की हालत कैसी है गाइस। लेकिन एक साइड हमारी थोड़ी ठीक है। और पहला गियर हाँ, और हमने स्कूटी में पहला गियर डाला है।